अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है। ये एक इंफॉर्मेटिव वीडियो है, तमाम दवाएं डॉक्टर के मशवरे से इस्तेमाल करें। आपके सामने है एक टैबलेट टी डे जिसमें कि फार्मूला है लिवोसिट्राजीन। ऐसे मरीज, ऐसे लोग जिनको एलर्जी का मसला हो, छींकें आती हों, नाक बहता हो, सर्दियों में जिनको बहुत ज्यादा फ्लू का मसला रहता हो, अक्सर जो है ना वो उनकी नाक बहती हो, तो और इसके अलावा उनको खारिश भी रहती हो, तो इस मसले के लिए ये टैबलेट इस्तेमाल की जाती है। और भी बहुत सारी टैबलेट्स हैं, लेकिन ये जो टैबलेट है इसके रिजल्ट्स बहुत ज्यादा कामयाब रिजल्ट्स हैं। आपने इसको इस्तेमाल कैसे करना है ये सुन लें कि इस्तेमाल का तरीका यह है कि रात को आपने सोने से 15 से 20 मिनट पहले एक टैबलेट पानी के साथ इस्तेमाल करनी है। इससे आपको हल्की सी गुनूदगी भी आ सकती है, इसलिए इस टैबलेट को कभी भी दिन टाइम गाड़ी चलाने से पहले या किसी भी मशीन को चलाते हुए इस्तेमाल नहीं करना। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज।